नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ राजन। मेरी तरफ से आप सब लोगों का बहुत-बहुत स्वागत है। दोस्तों, मेरे सामने ये एक इन्वर्टर रेफ्रिजरेटर के कंप्रेसर है और दोस्तों ये जो रेफ्रिजरेटर है ये बिल्कुल इन्वर्टर एक रेफ्रिजरेटर है। दोस्तों इस रेफ्रिजरेटर में नॉट कूलिंग का प्रॉब्लम है। ये जो रेफ्रिजरेटर है बिल्कुल कूलिंग नहीं हो रहा है। तो दोस्तों इस तरीके से प्रॉब्लम आता है तो आपको बहुत कुछ चेक करना पड़ता है। तो दोस्तों आज मैं आप लोगों के सामने दिखाऊँगा एक इन्वर्टर कंप्रेसर को पंपिंग आप कैसे चेक कर सकते हैं। पंपिंग बैक जो होता है, पंपिंग बैक आप कैसे उसे पहचान सकते हैं। दोस्तों आपने एसी के कंप्रेसर को पंप बैक किस तरीके से चेक किया जाता है आप उसे जानते हैं। तो दोस्तों आज मैं आप लोगों के सामने दिखाऊंगा कि जो रेफ्रिजरेटर के कंप्रेसर है उसे आप किस तरीके से चेक कर पाओगे। तो दोस्तों देखिए, ये जो चार्जिंग पॉइंट है, चार्जिंग पॉइंट के अंदर से बाहर की तरफ जो हवा निकल रहा है इसमें काफ़ी डस्ट है। आप देख सकते हैं कि आपके सामने जो ये हवा में उड़ रहा है ये बिल्कुल देख सकते हैं मिट्टी का धूल जैसे आपको नज़र आ रहा है। दोस्तों देखिए, जो कंप्रेसर है, कंप्रेसर का जो मैकेनिकल पॉइंट है, इस मैकेनिकल पॉइंट बिल्कुल ख़राब हो चुका है। दोस्तों ये जो सक्शन मफलर होता है, जो मैकेनिकल पॉइंट होती है, उस मैकेनिकल पॉइंट में इतना क्षमता नहीं है कि वो एयर को वो अच्छी तरह पकड़ सके। तो दोस्तों देखिए, जब कंप्रेसर पंप होता है, पंप होने के वजह से ये जो चार्जिंग पॉइंट है, चार्जिंग पॉइंट से ये कंप्रेसर कि जो एयर होता है, एयर वो बैक होता है, बाहर की तरफ निकल देता है। दोस्तों अगर इस तरीके से ये लगातार कंप्रेसर करते रहते हैं तो अगर आपके कंप्रेसर के पंप सही होता है, फिर भी ये जो कंप्रेसर है, इस कंप्रेसर रेफ्रिजरेटर को कूलिंग दे नहीं पाएगा और ना तो फ्रिज में ये ठंड कर पाएगा। क्योंकि दोस्तों ये जो कंप्रेसर है, कंप्रेसर जब भी इस एयर डिस्चार्ज करेगा उसी वक्त ये जो चार्जिंग पॉइंट है, चार्जिंग पॉइंट से उसी रेफ्रिजरेंट को वो बाहर की तरफ ढकेल देगा। यानी कि जो आपका गैस मीटर है, गैस मीटर में जो उसका पीएसआई प्रेशर है, पीएसआई प्रेशर भी ड्रॉप होगा और आपको ये कूलिंग भी नहीं मिलेगा। तो दोस्तों इस तरीके से ये प्रक्रिया अगर चलते रहता है तो आपकी सिस्टम में बिल्कुल ये किसी भी तरह की बिल्कुल कूलिंग नहीं होगा और आपका सिस्टम भी धीरे-धीरे ख़राब हो जाएगा। तो देखिए, ये जो कंप्रेसर है, कंप्रेसर के जो पंप है, पंप चेक करने के लिए मैंने सक्शन पॉइंट को, सक्शन पाइप को मैंने काट के रखा है ताकि ये जो कंप्रेसर बैक होता है, बैक होने के साथ-साथ ये कंप्रेसर पंपलेस तो नहीं हुआ है उसे चेक करने के लिए। तो देखिए, जो कंप्रेसर होती है, कंप्रेसर की अगर पंप बैक होता है तो आप उसे उसे न्यू ऑयल डाल के आप उससे चेक कर सकते हैं। अगर न्यू ऑयल रिप्लेस करने के बाद भी अगर ये पंप बैक होता है तो आप उस कंप्रेसर को डायरेक्ट रिप्लेस करिए, क्योंकि दोस्तों ये कंप्रेसर अब ठीक नहीं होगा। क्योंकि दोस्तों ये एक इन्वर्टर रेफ्रिजरेटर की कंप्रेसर है तो इसे काफ़ी ध्यान से ये काम लेना पड़ेगा। तो देखिए, मैंने इसे चेक करने के लिए ये काट के रखा है क्योंकि इसमें जो एयर बाहर के जो डिस्चार्ज पाइप के थ्रू आएगा वो इसमें प्रेशर सही से बना रहा है या नहीं, इसे चेक करने के लिए। तो दोस्तों ये जो कंप्रेसर है, ये कंप्रेसर के जो पंप है, पंप बिल्कुल सही है, पर इसमें दिक्कत है कि कंप्रेसर वो डिस्चार्ज पॉइंट के थ्रू ये बाहर की तरफ निकल देता है और ये कंप्रेसर जो है, कंप्रेसर ये बिल्कुल ख़राब हो चुका है। ये इस रेफ्रिजरेटर में अगर रहेगा तो ये फ्रिज में किसी भी तरह कूलिंग नहीं करेगा। तो दोस्तों ये जो कंप्रेसर है, कंप्रेसर ये पंप बैक हो चुका है। तो दोस्तों अगर देखिए दोस्तों, अगर इस तरीके से होता है आपकी इन्वर्टर कंप्रेसर में तो आप उस कंप्रेसर को डायरेक्ट रिप्लेस करिए तो आपको ये अच्छी रिजल्ट दिलाएगा। वरना आपके जो सिस्टम है, सिस्टम में अगर आप बार-बार गैस रिफ़िल करते हैं, गैस सर्च करते हैं तो उसमें कोई लाभ नहीं होगा, फिर भी आपको नुकसान ही होगा। तो देखिए, और बारीकी से चेक करने के लिए मैंने सक्शन पोर्ट जो मैंने काटा था, पाइप काटा था, उस पाइप के ज़रिए मैं फ्लशिंग करूँगा और आपको दिखाऊँगा। जैसे देखिए, जब मैं ये उँगली मैं छोड़ देता हूँ तो ये जो जो चार्जिंग पॉइंट है, चार्जिंग पॉइंट के थ्रू ये गैस बाहर की तरफ निकल आता है। जो एयर है बाहर की तरफ निकल आता है और पंप बैक करता है। दोस्तों देखिए, ये जो डिस्चार्ज पाइप होता है, डिस्चार्ज पाइप को मैंने भी काट दिया और नज़दीक से और गहराई से चेक करने के लिए। दोस्तों देखिए, जो डिस्चार्ज पाइप है, डिस्चार्ज पाइप के ज़रिए ये जो प्रेशर है, प्रेशर तो क्रिएट होता है और प्रेशर बाहर की तरफ भी निकलता है। तो दोस्तों, और ये जो चार्जिंग का पोर्ट है, चार्जिंग का पोर्ट है, लगातार जो
एयर है, एयर बाहर की तरफ फेंक रहा है। यानी कि दोस्तों जब ये सिस्टम में चलता है, जब ये कंप्रेसर सिस्टम में चल रहा होता है, जब ये प्रेशर क्रिएट करता है, तो दोस्तों ये जो प्रेशर है डिस्चार्ज के थ्रू क्रिएट करता है, और जब भी इसमें दबाव होता है ये हाई रेट से हाई प्रेशर में चलना शुरू हो जाता है। उसी टाइम में ये जो चार्जिंग की पॉइंट है इस तरीके से वो एयर को ये बाहर की तरफ फेंकना शुरू कर देता है। तो दोस्तों ये इस तरीके से लगातार चलता रहता है, और कंप्रेसर इस तरीके से चलने के दौरान है जो सिस्टम में बिल्कुल ये ठंड नहीं होता है, ना तो कुछ कूलिंग होता है, ना और इसमें कुछ भी होता है। दोस्तों देखिए ये किस तरीके से पंपिंग को बैक आ रहा है। दोस्तों देखिए मैंने ये चेक करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो देखिए बहुत सारा ये जो एयर है बाहर की तरफ फेंक रहा है। तो दोस्तों देखिए इस तरीके से आप किसी भी इन्वर्टर कंप्रेसर को पंपिंग बैक आप चेक कर सकते हैं, क्योंकि जो आपको इस तरीके से दिखता है, अगर आपको ये पंपिंग बैक नहीं होता है तो आपको ये एक गेज मीटर लगा के आप उसमें 200 से 300 या फिर 400 आप ऐसे प्रेशर उठा के आप पंपिंग बैक को चेक करा सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा आप लोग नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। नमस्कार, धन्यवाद।